अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दुआ करता हूँ आप जहाँ भी हो खैरियत से हो। नए आने वालों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। आज की हमारी पहली वीडियो एक टिकटॉकर मिस्टर एल्यूशन ने शेयर की है। इसमें आप एक अजीब सी दिखने वाली मखलूक को देख सकते हैं। इनका कहना है कि जब उसे अपने घर के बाहर कुछ अजीब सी आवाज़ें आ रही थी, जब वो बाहर जाके देखता है तो वो मखलूक उन्हें नज़र आ जाती है। फिर उन्होंने अपने मोबाइल का कैमरा ऑन किया और इस मखलूक की वीडियो बनानी शुरू कर दी। उसके खौफ का अंदाज़ा आप उसके कैमरे की मूवमेंट से देख सकते हैं। अब इस मखलूक को आप क्या नाम देंगे, जिन, एलियन या कुछ और? इस सवाल का जवाब मैं आप पर छोड़ता हूँ। आज की हमारी दूसरी वीडियो यूट्यूब चैनल शीरी खान ऑफिशियल ने शेयर की है। शीरी खान को इस जगह के बारे में बताया गया था कि इस घर के कमरे में किसी चुड़ैल को कैद किया गया है। इस बात का पता लगाने वो इस जगह आते हैं और कमरे को खोल देते हैं। जब वो कमरे के अंदर देखते हैं तो वहाँ कोई नहीं होता, मगर इस पर कोई ना दिखने वाली मखलूक हमला कर देती है, जिससे वो बच जाते हैं। फिर इसके बाद वो कोशिश करते हैं इस कमरे की रिकॉर्डिंग करने लगते हैं, तो इस कमरे के अंदर एक भयानक चुड़ैल नज़र आ जाती है। क्या देखा यार? अंदर कोई औरत बैठी थी यार। ये वीडियो यूट्यूब चैनल ओला बाइबल ने शेयर की है। इस वीडियो में उन्हें अपने घर के बाहर कुछ अजीब सी आवाज़ें आती हैं, जिनको फॉलो करते हुए वो घर के बाहर लगे दरख्तों में देखने जाता है। उनका कहना है कि मुझे ऐसा लगा कि शायद कोई जंगली जानवर होगा जो मेरे फार्म में बंधे जानवरों को नुकसान न पहुंचा दे। फिर जो उसे देखने को मिलता है वह बहुत ही शॉकिंग होता है। उन्हें इन झाड़ियों में एक खौफनाक मखलूक से सामना होता है, जो बकौल उनके कि यह मंजर किसी नाइटमेयर से कम नहीं था। वहाँ के मकामी लोगों के मुताबिक ये स्कैन वॉकर है, जो वहाँ जंगलों में बड़ी तादाद में रहते हैं, मगर आप उसे क्या नाम देंगे? ये वीडियो एक टिकटॉकर नाइटमेयर फ्यूल ने शेयर की है। ये वीडियो कार के डैशबोर्ड पर लगे कैमरे से रिकॉर्ड की गई है। इसमें एक बच्चे को आप देख सकते हैं जो बहुत ही अजीब दिख रहा होता है। इस बच्चे को देखकर ड्राइवर गाड़ी से निकलकर भाग जाता है, मगर जब हम इस बच्चे को देखते हैं तो कोई भूत या रूह की तरह लगता है। इस पर आपकी क्या राय है, ज़रूर दीजिए। ये वीडियो यूट्यूब चैनल काका सोबर नेचुरल ने शेयर की है। वो एक जगह इन्वेस्टिगेशन करने जाते हैं। उस जगह जाने के दौरान जंगल से उन्हें कुछ वियर्ड सी आवाज़ें आती हैं। Escutou? Isso? नहीं कर। फिर वो उस लोकेशन पर पहुंच जाते हैं और वहां इन्वेस्टिगेशन करने लगते हैं। उस जगह के बारे में कहा जाता है कि वो बहुत ही हॉन्टेड है।
और वहाँ कोई नहीं जाता और वहाँ एक भयानक मखलूक को देखा गया है। इस बात की कंफर्मेशन के लिए जब वो इस जगह को एक्सप्लोर करने लगते हैं तो वो मखलूक अपना आप उनको जाहिर कर देती है। Vou lá em cima. Isso, cara. Ó, tá dando bom, Sandro. Vamos lá em cima. Presta a câmera aqui, deixa eu subir em cima. Presta a câmera. Tira o cabelo. Com a lanterna. Tira o cabo pra mim. Vocês escutaram que você andou, né, cara? Escutei isso. Que foi isso? Foi isso, cara? इस घर में बनी सीढ़ियों के ऊपर जब वो देखता है तो वहाँ एक डार्क फिगर खड़ा नज़र आता है, जिसे देखकर यह शख्स बौखला जाता है। जब वो दोबारा ऊपर देखने के लिए जाते हैं तो वहाँ कोई नहीं होता। Cara, Ó o aparelho, ó o aparelho. Sandro. Sério isso? Sério, cara. Se cuida, hein, cara. Se cuida de grau. Não, cara, eu sei. Não sei parecer não. Meu Deus, não tem nada aqui. Nada aí, cara. Você tá louco, mano? Você viu, né? Sim. Você viu, você não viu. Você viu que não tem nada. Não tem nada. ये वीडियो YouTube चैनल @kid पर शेयर की गई है। ये वीडियो घर के बाहर लगे सिक्योरिटी कैमरे से ली गई है। इसमें अजीब सी चीज़ देख सकते हैं जो सिक्योरिटी कैमरे में रिकॉर्ड हो जाती है। शुरू में ऐसा लगता है कि ये परिंदा है या कोई कीड़ा, मगर जब इसको गौर से देखा जाए तो वो एक परी की तरह लग रही होती है। अगर गौर से देखा जाए तो इसके छोटे से हाथ और पैर जो इंसानों की तरह लग रहे हैं। क्या वाकई में जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा ही है? क्या ये कोई परी है या कुछ और? ये फैसला मैं आप पर छोड़ता हूँ। ये वीडियो YouTube चैनल एल पियासो डी ला टोलीडो ने शेयर की है। ये लोग एक बंद पड़े घर जिसके बारे में कहा जाता है कि ये बहुत ही हॉन्टेड है, इसको एक्सप्लोर करने आते हैं। जैसे ही वो अंदर दाखिल होते हैं तो एक कमरे का दरवाज़ा अचानक ज़ोर से खुलता है, जिसकी जद में आकर एक टीम मेंबर ज़ख्मी हो जाता है। Isso aqui. Ah, cuidado, payaso, cuidado. ¿Qué fue, güey? Ninguém mesmo. ¿Qué fue? Ah, cuidado, payaso, cuidado. ¿Qué fue, güey? फिर इसके बाद वो इस घर की छत पर जाते हैं तो उनको उस घर के बाहर गली में कोई मखलूक नज़र आती है जो उनके कैमरे में रिकॉर्ड हो जाती है। ¿Qué está parado ahí? Mira que está parado ahí. Allá. Mira. ये वीडियो YouTube चैनल दी डार्क मेकल ने शेयर की है। वो एक हॉन्टेड बिल्डिंग की इन्वेस्टिगेशन करने आते हैं और वहाँ उनको बहुत सारी पैरानॉर्मल एक्टिविटी देखने को मिलती है। उस घर के दरवाजे खुद से ही खुलते और बंद होते हैं। जब वो मज़ीद अंदर जाते हैं तो उन्हें अपने इर्द गिर्द किसी की मौजूदगी का एहसास होता है और उन्हें अजीब सी आवाज़ें भी आती हैं। फिर फाइनली वो मखलूक जो इस घर में रहती है अपना आप उनको दिखा देती है। Calma,
잠깐만. 할머니 할아버지 잠깐만요. 지금 쳐다보고 계시죠? 따님이십니까? 뭐야? 누구세요? 누구십니까? 누구시냐고 했습니다. आज की हमारी आखिरी वीडियो YouTube चैनल हैंडल बैंडल ने शेयर की है। इस वीडियो की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं कि ये कहाँ की है, मगर इस वीडियो में एक शख्स जिसे अपने घर के ऊपर और बाहर भारी कदमों की आवाज़ें आ रही होती हैं, जो इन्हें लगता है शायद कोई चोर वगैरह आ गया हो। फिर वो अपने मोबाइल के कैमरे से रिकॉर्डिंग करना शुरू कर देता है, और जो रिकॉर्ड होता है वो बहुत ही खौफनाक होता है। Wait a minute. Hey! Where'd it go? The hell? उन्हें अपने घर के बाहर और छत पर एक खौफनाक मखलूक का चेहरा नज़र आता है, जो देखने में बहुत ही खौफनाक होता है। ये वीडियो जब पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर को दिखाया गया, शक्ल सूरत से ये बिगफुट से मैच कर रहा है, पर इस पर आपकी क्या राय है, ज़रूर दीजिए। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए। इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए स्क्रीन पर आ रही वीडियो को क्लिक करें। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।